Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. Student, first of all, date 28/20. Read and write sound of vowel I as W, then day is today Friday. Okay? आज हम आपको साउंड ऑफ आई फिर से करवाएंगे. ओके देखो यहाँ पे हमने लिखा है INN, IP इप, IT इट. आपको पता है आई की साउंड होती है ई. ओके चलो लेट्स वी स्टार्ट. INN. P की साउंड प, इन अ पेन. W की साउंड व इन अ विन. B की साउंड ब इन अ बिन. IP इप. S की साउंड होती है स ई प सिप. Z की साउंड ज ई प जिप. D की साउंड ड ई प डिप. IT इट. S की साउंड होती है स ईट सिट. H की साउंड ह ईट हिट. K की साउंड क ईट किट. ओके जो आपके फोनिक साउंड है उनकी हेल्प से आप इन वर्ड्स को अच्छे से पढ़ेंगे. ओके और अपनी फेयर नोटबुक में इनको अच्छे से लिखना है आपको. फिर से एक बार पढ़ें इनको. इन इन, पी इन पिन, व इन विन, ब इन बिन. ई प इप, स ई प सिप, ज ई प जिप, ड ई प डिप. ईट इट, स ईट सिट, हिट किट. ओके